बाजी हो जाए साथ में एक दो लाइनें. Yeah, make it louder. Can we increase the volume? Come on. मेरा हार्ट होता है ब्रेक. मेरे गाने छोड़ जब तू सुनती है ड्रेक. जब लेता है डिजाइनर तेरी कमर का बाप. सांप लगे मुझे उसका इंची टेप. हर नए दिन नए शॉपिंग का प्लान. कभी दिल्ली कभी बॉम्बे कभी तू मिलान. 2022 की तू जीना तमान. छोड़ भी दिलेगी क्या बच्चे की जान. Everybody say fucking noise. Designer. Designer. The Indian music industry has seen, you know, we have these international stars, our homegrown international stars, jinhone dhamaka macha rakha hai, and you are at the center of it all. Please tell it, how was it? You know, when I do very less music videos, but when I heard the song, I freaked out. I was like, wow, what a song, you know, and what talent. I mean, Honey is so talented, Guru is so talented, so it was amazing for me. And the video is so beautiful. Our director Mihir ji has shot it so well. So I'm so happy that I'm a part of it. Whatever we've seen on the big screen, as I said, you know, international level, that are international. But iske piche jo mehnat gayi thi, you know, I've got to know kuch bruises wagera aaye the because it looks flawless. Lekin mehnat jo gayi thi, please tell us something about that. Yeah, I mean, my costumes were very difficult. Ye jo outfit hai, wo metal ka tha. So it was poking me everywhere. I couldn't sit for 7 hours. Aur bahut sare bruises aur jharite idhar udhar skin pe lag gayi thi. But it's all part and parcel. Aur uska result saamne hai, hai ki nahi? Congratulations to the both of you, the legends. Apni legacy ko ek aur kadam upar leke gaye hain aap. To Hani Paji, aap se shuru karunga. What is with this, you know, experiment kar rahe ho aap, har baar kuch naya leke aa rahe ho. Fans deewane ho rahe hain aur is samay when you collaborate with this gentleman here, kya kahenge? क्या कहूँ, सबसे पहले मैं गुरु रंधावा की तारीफ ये करना चाहूँगा कि सिंगर से ज़्यादा बहुत बेहतरीन इंसान है और बहुत ग्राउंडेड ह्यूमन बीइंग है. और जब मैं इनसे मिला पहली बारी 2022 में, हमने हैंग आउट किया 20 में सॉरी, तो हमने कुछ ऐसा सोचा कि लेट्स डू समथिंग टुगेदर. फिर लॉकडाउन में इन्होंने मुझे इस गाने के वोकल्स भेजे और मैंने ये गाना सिर्फ 1 घंटे में बना दिया था. एंड देन आई जस्ट मेड 1 आवर में बनाया गाना भाई ने. सो ये गाना मेरे हिसाब से इंटरनेशनल नहीं है. मेरे हिसाब से गाना इंटरनेशनल नहीं है, ये गाना अंतर्राष्ट्रीय है. और फाइनली ये गाना बना. फिर उसके बाद हमने गाना कंप्लीट किया और मैंने इसमें रैप किया पूरा और फाइनली हमने शूट किया. दिव्या जी इसमें आई, टी सीरीज ने इस गाने में बिलीव किया एंड फाइनली द सॉन्ग इज हियर एंड एवरीबॉडी इज लाइकिंग इट. Thank you so much for it. We all are loving it. We're going crazy over this song. Log ab ye nahi keh rahe what is up because the answer is too obvious. Anything and everything, sab bhul jao. Right now, only designer is up and how. Guru Paji, this one's for you. Please bataiye aapka experience because abhi I saw you backstage aur dono jo chill kar rahe the, jis hisab se vibe kar rahe the na, that was too good. Uske bare mein bata do. I think हनी भाई का मैं फ्रॉम कॉलेज टाइम फैन हूँ और मैं ऑलवेज भाई का फैन रहूँगा और मैं चाहता हूँ आप सब एक बार हनी भाई के लिए शोर मचाओ. या क्योंकि क्योंकि भाई को मैंने बहुत डिफरेंट लेवल पे देखा है और हर बार नई चीज़ लेके आते हैं और मेरे लिए बड़ी बात है कि मेरे वोकल्स के ऊपर इनका म्यूज़िक आया और इन्होंने गाने के ऊपर बिलीव करा. इन्होंने वोकल्स को ट्रीट ऐसा करा कि गाना एकदम डिफरेंट सुनने में लगने लग गया. और जब हमने भूषण सर को गाना भेजा, जब हमने कलेब्रेशन की बात करी, तो सर हम दोनों को बहुत प्यार करते हैं, हनी भाई को थोड़ा सा ज़्यादा करते हैं, मेरे को थोड़ा सा बट हमने वो गाना दे के वो प्यार जो उनका जो करते हैं हमें, उस प्यार को और बढ़ाया. और भूषण सर का थैंक यू इतना बड़ा म्यूज़िक वीडियो हमें बनाने के लिए बनाने देने के लिए. और दिव्या मैम सॉन्ग में आए, सॉन्ग को और 4 चांद लग गए और आई थिंक एवरीबडी इन इंडिया इज प्रेजिंग हर बिकॉज ऑफ हर लुक्स एंड द वे शी कैरीड हरसेल्फ इन द वीडियो. एक बार मैम के लिए भी क्लैपिंग करो, दिव्या मैम के लिए एवरीबडी. और डिज़ाइनर की यहाँ तक बात है, आप लोग इतना प्यार कर रहे हो गाने को फ्रॉम डे वन, अभी 2-3 दिन हुए रिलीज हुए को, बट आप लोग रोज़ गाने को सुन रहे हो. एक बार डिज़ाइनर कर दो सारे, डिज़ाइनर. Everybody, we look forward to serve more music to you guys and आपका प्यार ऐसा ही बना रहे.
ताकि हम और मेहनत करें आप सबके लिए गाना नया बनाने अभी तो के लिए। यही वाला सुनने के लिए हम लोग मरे जा रहे हैं एक बार नहीं लगातार। एंड नाउ लेडीज एंड जेंटलमैन, डिजाइनर की बात हो रही है तो इस गाने के जो डिजाइनर है द डायरेक्टर साहब वुड लाइक टू इनवाइट हिम अप ऑन द स्टेज। एंड एज ही पुट इट द बिगेस्ट कोलैब नीडेड द बिगेस्ट विजुअल्स। मीर गुलानी साहब लेडीज एंड जेंटलमैन, एवरीबॉडी मेक सम नॉइस। थैंक यू सो मच भाई, कांग्रेचुलेशंस। थैंक यू। मतलब ये क्या कर डाला, कैसे कर डाला, प्लीज बताइए इसके बारे में। मेरे को एक्चुअली ये गाना हनी भाई ने 2020 में भेजा था। तो हनी भाई का कोई भी गाना होता है ना, वो गाना नहीं होता, वो एक मूवी होती है। इट इज़ लाइक आप गाना नहीं ट्रीट कर सकते, उसके पीछे एक स्टोरी होनी चाहिए, एक विजुअल डिमांड करता है। और ये इतना बड़ा गाना था, द प्रोडक्शन वॉज सो ह्यूज। सो जब मेरे को पता चला कि गुरु भाई इस गाने में कोलैबोरेट कर रहे हैं, देन आई वॉज लाइक कि ये बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है मेरे ऊपर। देन वी क्रैक द कंसेप्ट ऑफ अ फैशन शो, जो कभी भी किसी वीडियो में नहीं हुआ है। और उस फैशन शो को ही क्रैक करने में हमने सोचा था हम ये गाना लंदन में करेंगे, फिर रशिया में करेंगे, आबू धाबी में करेंगे। सबकी डिजिटल रेकी हो चुकी थी, सब कुछ हो चुका था। बट फाइनली वी डिड द वीडियो इन बॉम्बे एंड इट केम आउट रियली वेल एंड पीपल आर लविंग द विजुअल्स एंड बहुत बहुत ज़्यादा अप्रिसिएशन आ रहा है। और ऑल थैंक्स टू थ्री ऑफ देम, उन्होंने इतना अच्छा, लाइक दे वर सो गुड ऑन स्क्रीन। एंड हनी भाई के साथ तो आप जब होते हो तो आप कितना कुछ सीख लेते हो, सारा विजन ही इन्होंने डेवलप किया मेरा। मैं एक चीज़ मिहिर के बारे में बताना चाहूँगा कि बहुत सारे डायरेक्टर्स के साथ मैंने अपनी लाइफ में काम किया है, लेकिन एक चीज़ को विजुलाइज करना बहुत आसान है कि यार हम ये कर देंगे पाजी, यह कर देंगे पाजी, वो कर देंगे, लेकिन फाइनली प्रैक्टिकली उसको दिखाना और छापना और यहाँ तक लेकर आना बहुत बड़ी बात है। प्रैक्टिकली ये गाना इम्पॉसिबल था, 3 दिन में शूट करना, इतने बड़े सेटअप, ये लोगों ने 18-18 घंटे की शिफ्ट करी है, 3 दिन तक ये लोग सोए नहीं, उससे 10 दिन पहले नहीं सोए, 5 दिन बाद तक इन्होंने एडिट किया और फाइनली गाना इतनी जल्दी लेकर आना था। तो हैट्स ऑफ टू मीर गुलाटी एंड हिज टीम।